MRF का 920 टायर ये वाला देख सकते हैं, MRF का M77। आर्लेट गोटी का ये है, सामने भी चला सकते हैं, ये वाला पूरा न्यू कंडीशन का टायर है। और इसी का ऊपर आप देख सकते हैं ये वाला टायर MRF का मोटा गोटी का टायर, जो क्रॉन में लगा करके चला सकते हैं। दोनों एकदम फ्रेश है अंदर से और बाहर से पूरा न्यू कंडीशन का टायर है। ऊपर वाला में थोड़ा सा कम गोटी है।